sure to like to share your opinions, talking big black. हेलो नमस्कार भाई मैं दोस्तों ऐसे आप सब उम्मीद करते सब लोग बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे। तो आज इस वीडियो में हम एडिट करने वाले हैं ग्रीन एंग्री बर्ड। इस एंग्री बर्ड का यार नीचे कमेंट बॉक्स में आप नाम बता देना। तो वैसे मैंने टाइटल में भी इसका नाम नहीं डाला, तो यार मेरे को पता ही नहीं चला इसका नाम है इसी में है या किसी मैंने कुछ ऐसे किया ही नहीं। तो मैंने इंटरनेट में भी बहुत ढूंढा, मेरे को मतलब कुछ ऐसा पता ही नहीं चला इसका नाम वाम क्या है क्या नहीं है। तो इसलिए अगली बात नहीं आपको बताए तो इसका नाम नीचे उनको से आप बता सकते हैं प्यार से। तो बहुत सारे लोग इसको पहली बार देख रहे हो, ये मैंने भी ऑलमोस्ट पहली बार ही देखा मतलब। नहीं यार पता नहीं मेरे को ऐसी फील आ रही थी जब मैं इसको एडिट कर रहा था, तो मेरे को ऐसी फील आ रही थी। मैंने इसको पहले भी एडिट किया हुआ है, इसको मैंने एक बार पहले भी चैनल में डाला हुआ है। यार पता नहीं क्यों जब मैंने इस चैनल में ढूंढा तो इसका कोई मेरे को दिखाई ही नहीं दिया। आप लोग मेरे पुराने व्यूअर्स हो के यार नीचे उनको सब बता देना कि मैंने ये डाला हुआ है कि नहीं। और यार वैसे ऐसे होता भी हम कुछ आम एरे होते और हमें लगता है यार ये शायद हम पहले एरे तो हम फिर से एरे है, मतलब कुछ ऐसा कोइंसिडेंस हो जाता है जैसे इस वक्त मेरे साथ हो रहा है। मैं ऑर्डर है ये वीडियो मैंने पहले भी डाली हुई है, मैंने पहले भी अलर्ट किया हुआ है, मैंने देखा तो नहीं है ऐसा कुछ। बहुत शान से मेरे को मैं भूल जाऊँ इसकी वीडियो डाल कर यूट्यूब में मेरे को मिली नहीं थी सही से, मतलब मेरे ही चैनल में मेरे को अपनी ही वीडियो नहीं मिल रही। बताओ यार ऐसा हो गया मेरे साथ। और यार हो सकता है इस सच में मैंने इसके ऊपर कोई वीडियो नहीं डाली हो और मेरे को बस सिर्फ ऐसा वहम हो रहा हो इसके ऊपर मैंने वीडियो डाल चुका हूँ। तो आप लोग बता देना डाला है कि नहीं। और यार ऐसे मतलब होता भी बहुत बार मेरे साथ हुए कुछ आम ऐसा होता है तो मेरे को लगता है यार मैं पहले ऐसा फिर से यूँ करूँ मैं, लेकिन रियलिटी में शायद से मैंने वो काम नहीं किया होता है। तो फिर बताएं मेरा और दूसरा ड्राइंग वाला चैनल है, तो उसमें भी मेरे साथ बहुत बार ऐसा हुआ है कि मैं सेम ड्राइंग बनाता हूँ और मेरे लगता है यार ये सीन तो मेरे साथ पहले हो चुका है। इस वीडियो एडिट में डाल चुका हूँ इस वीडियो और फिर से एडिट कर रहा हूँ मैं, जिसको मैं यूट्यूब में देखता हूँ। तो ऐसी कोई वीडियो होती ही नहीं है यूट्यूब में। तो यार कुछ लोग इसको बोले पैरेलल यूनिवर्स में हम करते हैं, हम फिर से अपने आप पर रिपीट करें इस यूनिवर्स में। तो यार मैं तो इन सब चीज़ों में बिलीव नहीं करता, बेसिकली सब वहम होता है। पैरेलल यूनिवर्स मेरे हिसाब से जो है एग्जिस्ट नहीं करता है, सब कुछ हमारे मन के अंदर है, हमारा वहम है, हमारी इमेजिनेशन है और कुछ नहीं। आप लोग इन सब पे बिलीव करते हो इन्हें नीचे उनको से बता देना। वैसे यार इस वीडियो में मज़ा तो बहुत आया मेरे को। आज के बचने में से बाय बाय।